हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। और गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है तो आप सब लोग अपना ख्याल अच्छे से रख रहे होंगे। और आज जो अपने साथ है ये बाइक अपनी इलेक्ट्रा बाइक है। इस बाइक में एक इंजन की नॉइज़ आ रही है, इंजन में एक अपनी आवाज़ आ रही है। और इंजन की आवाज़ के ऊपर अपने कुछ पिछले वीडियो और भी बने हुए हैं जिसमें हर वीडियो में अलग अलग चीज़ बताई गई है, क्योंकि बुलेट बाइकों में इंजन में आवाज़ बहुत ज़्यादा आती है और कोई भी एक कारण की वजह से वो आवाज़ नहीं आती है। उसमें काफ़ी कारण होते हैं, अलग अलग चीज़ों से अलग अलग आवाज़ आने लगती है और आवाज़ लगभग सेम ही लगती है। एक ही चीज़ की हर बंदा कोई भी हमसे अगर कॉल करता है या कभी पूछता है तो वो एक ही बात बोलता है, भाई हमारे इंजन से टिक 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 की एक नॉइज़ आ रही है। तो हर गाड़ी में आवाज़ सेम होती है मगर प्रॉब्लम उसमें अलग अलग होती है। तो आज इस वीडियो में अपने इस इलेक्ट्रा बाइक में जानेंगे कि इसमें क्या दिक्कत है और ये आवाज़ क्यों आ रही है। अपनी सबसे पहले ये देखेंगे इसमें कमी क्या है। दूसरा आपको ये बताएंगे कि अगर आपकी बाइक में भी ये कमी आ रही है तो आप इसको किस तरह से पहचान सकते हैं। अगर आप मैकेनिक भाई हैं तो इसको आप किस तरह से पहचान के और ठीक कर सकते हैं। तो फटाफट शुरू करते हैं अपना वीडियो। मैं आपका दोस्त सूर्या चौहान और स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल CRE मोटरसाइकिल में। तो भाइयों, अपनी सबसे पहले बाइक को स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करने के बाद आपको वो नॉइज़ सुनाएंगे कि इसमें किस तरह की आवाज़ आ रही है। तो इसको फटाफट कर लेते हैं अपना स्टार्ट। तो अभी इसमें आप देख रहे हैं कि साइलेंसर की आवाज़ की वजह से आपको इंजन की आवाज़ कुछ कम सुनाई पड़ रही होगी। तो इस पर साइलेंसर पे भी अपना हाथ लगाएंगे, फिर इसमें आपको आवाज़ सुनाते हैं कि इसमें किस तरह की आवाज़ अपनी आ रही है। अब आप इसमें एक अपनी आवाज़ सुन सकते हैं, टिक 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 की बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है। देखिए ये तो दोस्तों, आप लोगों ने इसमें जो आवाज़ सुनी वो देख ली आवाज़ किस तरह से आ रही है। अब इसको जो हमें अंदाज़ा है उसको ठीक करने के लिए हम लोग इसका सबसे पहले अपना मैग्नेट कवर खोल के जो चीज़ जो हमें डाउट है वो चीज़ खोल के दिखाते हैं आपको कि क्या वही दिक्कत है या नहीं है। अगर वो नहीं होगी तो उसके आगे की प्रोसेस अभी हम आप लोगों को बताएंगे। तो सबसे पहले इसकी अपना मैग्नेट का कवर खोल के बाहर निकालते हैं। तो फटाफट इसका मैग्नेट का कवर हम लोग खोलते हैं। तो भाइयों, हम लोगों का जो मैग्नेट का कवर है, हम लोगों ने मैग्नेट का कवर इसका खोल के बाहर निकाल लिया और अपना मैग्नेट भी खोल के बाहर आ चुका है। अब इसके पीछे जो अपनी ये प्लेट लगी होती है उस पर अपने एलंकी वाले ये 3 बोल्ट लगे होते हैं। तो उसको फटाफट खोलेंगे अपने। अपनी जो दोस्तों दिक्कत है वो अपनी इस चीज़ में दिक्कत है। ये अपना टाइमिंग वाला गियर है और ये जो अपना आगे वाली आउटटेक वाले इंजन में लगा होता है, अपने आउटटेक वाले बाल में एक अपना इन वाला होता है, ये आउट वाला बाल है। इसमें अपनी डीकम्प्रेसर की एक गरारी, इसको डीकम्प्रेसर गरारी बोलते हैं, इसी बोलते हैं। और ये होता है अपना डीकम्प्रेसर। अब इसको आप देखिए इसमें दिक्कत क्या है। ये है अपना डीकम्प्रेसर वाली पिन और ये आप देख रहे हैं इसकी पिन अपने आप बाहर निकल आई इसी तरह से। और इसमें एक छोटी सी पिन फंसी होती है, उसको हम ढूंढने की कोशिश करेंगे अपनी वो इसी में है या कहाँ है। वो इसमें तो नहीं है अपनी। तो अब इसके एलंकी वाले बोल्ट को खोल के देखते हैं वो अपनी पिन कहाँ गई इसमें। ये अपनी डीकम्प्रेसर होती है, इसी अपनी डीकम्प्रेसर पिन को काटती है। और एक अपना इसमें स्प्रिंग लगा होता है अंदर ही, देखिए अपना स्प्रिंग दिखाते हैं अभी। एक ये अपना स्प्रिंग होता है इसमें छोटा सा, और इसकी जो एक पिन है वो इसमें नहीं है। जो पिन अपनी इस छेद में फंसेगी, देखिए तो दिखाते हैं। ये अपना बिल्कुल एक मामूली सा होल होता है इसमें पिन में, उसी में अपनी ये पिन फंसती है। तो अपनी ये वाली जो पिन है ये पूरी नई ला के और फटाफट इसको फिट करते हैं। अभी अपनी ये नई वाली मंगा के फिट करना चाहिए, वो अभी अपना फटाफट वीडियो में दिखाएंगे। और इसके बहुत से काम होते हैं। इसका मेन काम होता है, अगर ये आपकी गड़बड़ होगी गरारी, अगर आपकी गाड़ी डीकम्प्रेसर काम नहीं कर रहा होगा, अगर
इसमें जो आवाज़ आ रही थी वो इसलिए आ रही थी क्योंकि इसकी पिन जो है वो पलट चुकी थी। अब वो इस जगह सेट होगी जिससे अपना डीकम्प्रेसर बाल परमानेंट खुला ही रह रहा था। तो गाड़ी स्टार्ट होने के बाद भी टक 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 अपना बाल आवाज़ कर रहा था। उसका काम ये होता है कि जो अपनी गाड़ी का कंप्रेसर होता है वो इसलिए उसको हल्का सा डाउन कर देता है जिससे आपका किक भी नॉर्मल लगे और सेल्फ पे भी ज़्यादा लोड ना पड़े। अगर ये अपना काम नहीं करेगा और आपका गाड़ी का किक बहुत ज़्यादा टाइट लग रहा है या सेल्फ जल्दी जल्दी ख़राब हो रहे हैं तो उसका एक कारण ये भी हो सकता है कि आपकी गाड़ी का डीकम्प्रेसर काम ना करता हो या फिर उसकी पिन अगर पलट जाएगी और पलटने के बाद अगर इस तरह जैसे इस गाड़ी में टूट चुकी है, इसकी छोटी एक पिन लगी होती है तो ये आपको हम दिखाएंगे नहीं मंगा के। अगर वो टूट जाएगी या कुछ उसमें दिक्कत आ जाएगी तो आप में इस तरह से इंजन में एक आवाज़ भी आने लगती है। तो अपनी फटाफट से नई ला के आपको दिखाते हैं। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, ये अपनी नई पिन होती हैं कुछ इस तरह की। इसको अपनी कैम लिफ्ट पिन बोलते हैं जो कि अपना इस पर लिखा हुआ है जेन्युइन पार्ट्स पे, और वो कुछ इस तरह की होती है। और अपनी जो पुरानी वाली है वो आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। अभी अपनी ये रही जिसमें आप ये वाली चीज़ देख रहे हैं, इसकी ये वाली चीज़ निकल चुकी है और वो अभी एक बार हम लोग ढूंढने की भी कोशिश करेंगे। अगर मिल जाएगी तो ठीक है, वैसे मुश्किल है कि उसमें मिल जाए। वो इंजन में गिर गई तो उसकी अब उस इंजन में मिलना मुश्किल है। तो वो देखते हैं कहाँ पे बहुत छोटी सी चीज़ होती है और इस तरह की पिन होती है। देखिए अगर इस तरफ अपना रहेगा तो उसका बाल बंद रहेगा और अगर ये अपना काम नहीं करेगी, अगर इस तरफ बंद हो जाएगी तो आपकी गाड़ी का किक बहुत ज़्यादा टाइट लगेगा, किक जाम होने लगेगा, किक बैक मारने लगेगी, गाड़ी सेल्फ का ख़राब होने लगेगा। कुछ इस तरह की कमी आ जाती हैं। और ये अगर पलट के इस तरह पे गड़बड़ कर जाएगी, अगर ये बंद रह रहा है बाल अपना, तो उसमें गाड़ी में जो इस तरह की अपनी आवाज़ आ रही है, इसका आपको पहचानने का सबसे बड़ा कारण है कि डीकम्प्रेसर अगर आपकी गड़बड़ कर रही है तो एक तो आपकी नॉर्मल किक बहुत ज़्यादा बिल्कुल नॉर्मल लगने लगे, ये लगा कि अपना इसमें कोई लोड ही नहीं है गाड़ी के इंजन पे, किक बहुत नॉर्मल लगेगा। लेकिन स्टार्ट होने के बाद किक तो नॉर्मल लगेगा, वो अच्छी बात है, वो लगना भी चाहिए क्योंकि ये काम करता है वो इसीलिए होता है कि किक अपना नॉर्मल लगे। लेकिन स्टार्ट होने के बाद आपकी गाड़ी में परमानेंट टिक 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 की आवाज़ आती रहेगी, जो कि इस गाड़ी में भी अपनी आ रही थी। तो अपनी नई वाली आ चुकी है, इसको फिट कर लेते हैं। इसको फिट करने के लिए देखिए ये जो रहेगी अपनी कुछ इस तरह की रहेगी। ये देखिए पिन अपनी यहाँ आ चुकी है इस जगह पे और ये अपनी केम आ गई इसकी डीकम्प्रेसर की, काटने के लिए इसका काम होता है। और एक इसमें इससे स्प्रिंग आ गई। तो अपना जो स्प्रिंग है वो इस तरह रहेगा, उसमें अपना एक होल बना होता है, उसके अंदर अपना एक स्प्रिंग का जो ये देखिए मुड़ा हुआ भाग जो है अपनी स्प्रिंग का ये वाला, वो इसी के अंदर फंस जाएगा कुछ इस तरह से। ये देखिए अपना फंस चुका है। और ये वाला जो रहेगा वो अपना इस जगह पर रहेगा। अपना इसको बोल्ट को फिटिंग करते हैं। बोल्ट को अच्छे से टाइट करेंगे और इसको एक बार ऐसे इस तरह से चेक कर लें कि अपना लीवर काम कर रहा हो। ये देखिए अब इस जगह पर रहेगा तो अपना बाल खुला रहेगा, जैसे डीकम्प्रेसर जो आवाज़ आ रही थी वो इस तरह की आवाज़। और ये आवाज़ कुछ इस तरह की होगी, आपने कुछ बाइकों में देखा होगा जब उसका स्लो आरपीएम हो जाता है, जब वो बंद होने की पोजीशन पहुंचती तो एक टिक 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 की आवाज़ करके गाड़ी बंद हो जाती है। वो वही आवाज़ होती है जो अपनी डीकम्प्रेसर करता है। और इस जगह पर अपना बाल बंद हो जाता है तो बिल्कुल बढ़िया आवाज़ इसमें नहीं आनी चाहिए। और इस जगह पर रहेगा तो अपना किक बढ़िया काम करेगा। अगर आपकी गाड़ी में किक बैक मार रही, किक हार्ड है, तब भी आप इस चीज़ को चेक कर सकते हैं, इससे कोई ना कोई प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसको कर लेंगे फटाफट फिटिंग और आपको दिखाते हैं कि अब इसकी साउंड क्या आया है। और इस चीज़ को कराने में कुछ ज़्यादा खर्चा अपना नहीं आता है। आपकी जो आपके पास मैकेनिक होंगे उसका मैकेनिक का चार्ज लगेगा। एक अपनी इसकी जो मैग्नेट की पैकिंग होगी वो अपनी पैकेट चेंज की जाएगी। और ये जो अगर इसमें पिन इन में कुछ सेटिंग गड़बड़ होगी तो उसकी सेटिंग ठीक कर दी जाएगी। अगर इसमें पिन कुछ टूट गया होगा या कुछ खो गया, उसका कुछ गिर पड़ा होगा, तो अपनी 20 से 25 रुपये में इसकी पिन आ जाती है, स्प्रिंग 10 रुपये में आ जाता है और 30-40 रुपये में, मतलब सब कुछ सारा सामान मिला के 100-150 रुपये में ये कंप्लीट हो जाएगा। और इसमें कुछ ज़्यादा खर्चा नहीं आता। ये जेन्युइन की रेट हम बता रहे थे। तो उसको अपना फटाफट फिट कर लेते हैं और फिर आपको उसका साउंड सुनाते हैं, किस तरह का साउंड आया, किस तरह की स्टार्टिंग आई है। और इस गाड़ी को अभी किक बिल्कुल इसको सेट करने के बाद उसका जो किक लगाएंगे वो आपको हाथ से स्टार्ट करके दिखाएंगे, बिल्कुल नॉर्मली अपना किक काम करेगा।
तो दोस्तों अपनी बाइक हो चुकी है बिल्कुल कंप्लीट। हम लोगों ने इसकी डीकम्प्रेसर की जो पिन थी वो अभी देखा आप लोगों ने कि चेंज की। अब अपनी बाइक स्टार्ट करने का समय आ गया, तो स्टार्ट करके इसके सबसे पहले अपने साउंड टेस्ट करते हैं, फिर आगे की अपनी बात करेंगे। चाबी अपनी ऑन कर लेंगे। तो अभी आपने इंजन में जो साउंड सुना था कि बहुत तेज टिक टिक की आवाज़ आ रही थी, अब देखिए इसमें कोई आवाज़ नहीं। अब इसमें साइलेंसर अपने हाथ लगा के भी चेक करते हैं, देखिए। दोस्तों आप देख सकते हैं कि अपने इंजन की जो नॉइज़ थी बिल्कुल वो ख़त्म हो गई है, बिल्कुल गाड़ी साइलेंट हो गई है। और इसकी स्टार्टिंग आप देख सकते हैं बिल्कुल अपनी एक ओके हो गई बिल्कुल स्टार्टिंग। और जैसा कि अभी हमने आपसे कहा था, इसको हाथ से भी स्टार्ट करके चेक करेंगे, देखिए। अपनी गाड़ी हाथ से भी स्टार्ट होने लगी। और अपना जब डीकम्प्रेसर बिल्कुल बढ़िया काम कर रहा होगा तो गाड़ी का किक कभी बैक नहीं मारेगा, कभी किक टाइट नहीं लगेगा, सेल्फ में कभी कोई दिक्कत अपनी जल्दी नहीं आएगी। और गाड़ी स्टार्टिंग बहुत अच्छी आएगी, साउंड बहुत अच्छा आएगा, गाड़ी के साउंड में कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी, सिर्फ एक छोटी सी पिन की वजह जो कि अभी आपने देखी थी। और अपनी इस गाड़ी में लगभग विद सर्विस चार्ज मिला के 300 या 400 रुपये का खर्चा सारा कुछ आएगा। अगर आप मैकेनिक भाई हैं, आपके साथ भी अगर ऐसी कोई गाड़ी आती है इसमें कोई इस तरह की दिक्कत आती है, तो आप इस तरह से उसको ठीक कर सकते हैं। अगर आप बाइक ओनर हैं तो आप किसी भी मैकेनिक भाई के पास जाके इस तरह का काम करा के उसको बिल्कुल साउंड को ठीक कर सकते हैं। साउंड में काफ़ी अलग अलग चीज़ों की अलग अलग सेटिंग करनी पड़ती है और साउंड को पहचानना सीखना पड़ता है। गाड़ी अपनी जो भाषा बोलती है उस भाषा को समझना पड़ता है। अगर आप मैकेनिक हैं तो उसको समझिए कि वो क्या कह रही है, उसकी दिक्कत क्या है। अगर इस तरह की दिक्कत आ रही है तो हमने आपको बता दिया कि अपनी स्टार्ट हो जो बिल्कुल स्लो पे नॉइज़ आती है टिक टिक की, वही आवाज़ परमानेंट आने लगती है, तो वो अपनी डीकम्प्रेसर की आवाज़ होती है। आप आई होप आपने इस वीडियो में कुछ ना कुछ सीखा होगा, कुछ ना कुछ नॉलेज मिली होगी। अगर कुछ नॉलेज मिली हो तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसी तरह अच्छे वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं और भी लाते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।